الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد للہ رب العالمین معزز سامعین محترم و مکرم حاضرین سورہ الحج کی ایک آیت میں نے تلاوت کی ہے جس میں اللہ رب العزت کا یہ ارشاد ہے کہ تمہاری قربانیوں کا گوشت اور ان کا خون اللہ کو نہیں پہنچتا ولکن ینال التقوی منکم لیکن تمہارا تقویٰ جو ہے وہ اللہ تک پہنچتا ہے. یہ بڑی اہم بات ہے کہ قربانی جو ہے یہ انبیاء کی یادگار ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے. تو جہاں یہ حضرت ابراہیم کی یادگار ہے وہیں پر یہ حبیب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی ہے. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے میں 10 سال قربانی کرتے رہے. ایک اور روایت میں ہے کہ نبی کریم علیہ السلام نے قربانی ذبح فرما کر ارشاد فرمایا کہ جس نے یہ عمل کیا اس نے ہماری سنت کو پا لیا. یعنی قربانی کرنا اور جانور کو ذبح کرنا یہ ایک مستقل سنت ہے نبی علیہ السلام کی. اکثر یہ آج کل یہ پروپیگنڈا بھی ہوتا ہے کہ مسلمان ہر سال قربانی کی اتنے جانور ذبح کر دیتے ہیں اور اس کے اوپر بہت زیادہ پیسہ جو ہے منی سپینڈ کرتے ہیں. اگر یہی پیسہ جو جانوروں پر خرچ کیا جاتا ہے اور ان کو ذبح کر دیا جاتا ہے یہی لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کیا جائے اور انسانی ضرورتوں میں دوسرے مقاصد کے لیے اگر اس پیسے کو استعمال کیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے. لیکن ٹھیک ہے, آپ بے شک انسانوں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کریں, اس کے اندر ثواب ہے, اجر ہے اور وہ اچھی بات ہے, اسے صدقہ کہتے ہیں. لیکن وہ کچھ کرنے سے یہ سنت ادا نہیں ہوگی پیغمبر کی جو جانور کو ذبح کرنے والی سنت ہے. قربانی کی تاریخ اتنی ہی پرانی ہے جتنا کہ انسان کی اپنی تاریخ پرانی ہے. سب سے پہلے انسان آدم علیہ السلام تھے اور انہی کی وقت میں قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ قربانی کا آغاز ہو گیا تھا. ان کے 2 بیٹوں نے قربانی پیش کی اللہ کے حضور, ایک کی قربانی جو ہے وہ قبول کر لی گئی اور دوسرے کی قربانی قبول نہیں ہوئی. اور اسی حسد میں آ کر کے پھر اس بھائی نے دوسرے بھائی کو قتل کر دیا. یہ زمین پر انسانوں کے اندر پہلا قتل تھا. لیکن یہ قتل جو گناہ ہوا ہے اس سے پہلے قربانی کا آغاز ہوا ہے. تو گویا کہ انسان کی تاریخ جتنی قدیم ہے اتنا ہی قربانی کی تاریخ جو ہے وہ بھی قدیم ہے. اللہ تعالیٰ قربانی کو صرف پرہیزگاروں سے قبول کرتا ہے. جب آدم کے 2 بیٹوں نے قربانی دی اور ایک کی قبول ہوئی دوسرے کی نہیں ہوئی,
तो वो जो कातिल था उसने अपने भाई से ये कहा कि ये कैसे हो गया कि तेरी कुर्बानी कबूल हो गई और मेरी कुर्बानी रद्द कर दी गई, मेरी कबूल नहीं की गई। तो भाई ने आगे से ये जवाब दिया कि कुर्बानी सिर्फ परहेजगार लोगों की कबूल होती है, और फिर उसने उसे कत्ल कर डाला। मैं यहाँ हाबील और काबील के, आदम अलैहिस्सलाम के इन दो बेटों के किस्से की तफसीलात में नहीं जाना चाहता, लेकिन मैं ये आपके गोश गुजार करना चाहता हूँ कि सिर्फ जानवर को ज़बह कर देने का नाम कुर्बानी नहीं है, बल्कि कुरान आपको बता रहा है कि वलाकिन यनालहु तक्वा मिनकुम। अल्लाह ताला ये देखता है कि कुर्बानी करने में तुम्हारे दिल के इरादे क्या हैं, तुम्हारी नीयत कैसी है, तुम कितने मुत्तकी और परहेजगार हो। तो कुर्बानी तो मुत्तकी और परहेजगारों की कबूल होती है। इस्लाम का जो तसव्वुर कुर्बानी है ये सबसे उम्दा है, सबसे बेहतरीन है, पाकीज़ा और आला है और अफजल है। इसके नज़दीक कुर्बानी का मकसद ऐश व तर्ब और ख्वाहिशात नफसानी की तकमील नहीं है, इसका मकसद महज जानवर का खून बहाना नहीं है, बल्कि इस्लाम ने अपने मुतल्लिकीन को कुर्बानी की सूरत में रज़ाए खुदाबंदी के हुसूल का बेहतरीन तरीक़ा और नफीस तरीन तरीक़ा सिखाया है। इस्लाम और बानी इस्लाम हमारे प्यारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना तन मन धन निसार करने का भी उम्दा ज़रिया बता दिया कि जिसके वास्ते से मुसलमानों के दिलों में खुदा की अज़मत और हबीब खुदा की मोहब्बत पैदा होती है, कि कुर्बानी करने वाला हमेशा अपने दिल के अंदर ये ख्वाहिश और इरादा रखता है, ये नीयत रखता है कि मैं इसलिए कुर्बानी कर रहा हूँ कि इससे मेरा अल्लाह राज़ी हो जाए, और मैं इसलिए ये कुर्बानी कर रहा हूँ कि ये मेरे प्यारे पैगंबर की सुन्नत है। तो प्यारे पैगंबर की सुन्नत को याद करना और उसकी सुन्नत को अपनाना, इससे नबी के साथ मोहब्बत बढ़ती है, और ये एक मोहब्बत का हक है जो इंसान अदा करता है। वो इस चीज़ की परवाह नहीं करता कि मेरा माल कहाँ जा रहा है, कौन इसको खाएगा, किस तरह ये इस्तेमाल होगा, बस वो अपने नबी की मोहब्बत में अपने पैगंबर की सुन्नत को अदा करने के लिए वो हर साल तैयार होता है और हर साल जानवर का खून बहाता है। कुर्बानी के मुतल्लिक अल्लाह ताला का इरशाद है कि हमने हर उम्मत के लिए कुर्बानी मुकरर की है, हर उम्मत के लिए हमने कुर्बानी को मुकरर किया है ताकि वो इन जानवरों को अल्लाह का नाम लेकर के ज़बह करें जो उन्हें अल्लाह ने दिए हैं। और एक दूसरी जगह पर कुरान करीम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन जानवरों के गोश्त और खून जो हैं वो तुम्हें नहीं पहुँचते, तुम्हारे तरफ से तकवा पहुँचता है। इस आयत में तकवा का जिक्र करके ये बता दिया कि कुर्बानी के बारे में तुम्हारा खलूस और तुम्हारा तकवा देखा जाएगा। दिल में खलूस और अमल में तकवे का रंग जितना ज़्यादा होगा, अल्लाह ताला की बारगाह में कुर्बानी का शर्फ इतना ही ज़्यादा उसकी कबूलियत का उसको नसीब होगा। लिहाजा खलूस और तकवा के मुतालिक हर मुमकिन कोशिश करो कि तुम्हारे दिल के अंदर खलूस हो, तुम्हारी नीयत खालिस हो और तुम्हारे अमल के अंदर तकवा और परहेजगारी हो। इन दो चीज़ों को हमेशा सिर्फ कुर्बानी में नहीं, हर अमल के अंदर ये दो चीज़ें तुम्हारे दिमाग में, दिल में हर वक्त मौजूद रहनी चाहिए। खलूस, दिल के अंदर खलूस और अमल के अंदर तकवा, अमल के अंदर परहेजगारी। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है, वो ये कहते हैं कि बड़ाई तकवा में, दौलत तवक्कुल में और अजमत तवाज़ु में है। तीन बातें हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने फरमाई। उन्होंने बताया कि बड़ाई इसमें नहीं है
कि इंसान दूसरों के सामने अपनी अजमत का और अपनी बुजुर्गी का इजहार करता फिरे। मैं बहुत बड़ा आलिम हूँ, मैं बहुत बड़ा मुत्तकी हूँ, मैं बहुत बड़ा परहेजगार हूँ, मैं बहुत दौलत वाला हूँ, मैं बड़ा खूबसूरत हूँ। यानी अब ये फ़ख्र और ये तकब्बुर है, ये गुरूर है, ये फ़ख्र है, इसके अंदर बड़ाई नहीं है। बड़ाई किसके अंदर है? तकवा के अंदर है। इसलिए कि अल्लाह ताला ने बता दिया है कि इन अकरमकुम इंदल्लाह अत्काकुम, खुदा की नज़र में वो आदमी सबसे ज़्यादा इज्जत वाला है। अल्लाह की नज़र में, अल्लाह की बारगाह में उस शख्स की इज्जत और एहतराम है जो तुम में ज़्यादा मुत्तकी और परहेजगार है। तो लिहाजा इंसान का बड़ापन, इंसान की बड़ाई और अजमत जो है वो तकब्बुर और फ़ख्र व गुरूर और रियाकारी में नहीं है, बल्कि परहेजगारी और तकवे के अंदर है। और दूसरी चीज़ उन्होंने फरमाई कि दौलत जो है वो तवक्कुल में है। तवक्कुल करना सीखो। तवक्कुल अगर किसी को मिल गया, मैं यतवक्कल अल्लाह फवा हस्बु, जिसने अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल और भरोसा करना सीख लिया, अल्लाह की ज़ात उसके लिए काफ़ी है। और जिसके पास खुदा की ज़ात का तवक्कुल नहीं है, एतमाद और भरोसा नहीं है, वो लाखों नहीं करोड़ों पाउंड का मालिक हो और वो कितना ही ज़्यादा जायदाद का मालिक हो, दुनिया के बैंक उसकी दौलत से क्यों ना भरे हुए हों, लेकिन उसके दिल के अंदर हिर्स लगी रहती है और आए कहीं से और आए, उसके सामने मालो दौलत का ढेर लगा हुआ हो, तो तब भी वो रजता नहीं है, तब भी उसका पेट भरता नहीं है, तब भी उसकी आंखें जो हैं वो मजीद की तलबगार होती हैं। लेकिन जो शख्स अल्लाह की ज़ात पर तवक्कुल करना सीख ले, अगर उसके पास एक वक्त खाने के लिए है और दूसरे वक्त में वो भूखा है, दूसरे टाइम का खाना भी उसके पास नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह का तवक्कुल उसके ऊपर है तो वो सबसे बड़ा दौलतमंद है। उसे कोई फिक्र नहीं है, वो फुटपाथ के ऊपर लेट जाए, वहां कंबल ओढ़ करके सो जाए, वो किसी बरामदे में सो जाए, वो किसी कमरे में सो जाए, वो खुले आसमान के नीचे किसी पार्क के अंदर लेट जाए, उसे उसके हर मामले के लिए, और फिर अल्लाह ताला उसके पीछे होता है, उसके अंदर हिरस नहीं होती, लालच नहीं होती, वो ख्वाहिशात का बंदा नहीं होता, बल्कि वो अल्लाह का बंदा होता है। तो इसलिए सबसे बड़ी दौलत जो है वो रुपए पैसे और माल के अंदर नहीं है, बल्कि सबसे बड़ी दौलत जो है वो अल्लाह की जात पर तवक्कुल है। और तीसरी बात जो उन्होंने कही वो ये है कि अजमत जो है वो तवाज़ो के अंदर है। अजमत कहते हैं बड़ाई को और तवाज़ो कहते हैं आजजी को, आजजी और इंकिसारी को। किसी इंसान की अजमत ये नहीं है कि वो लोगों के सामने खड़ा होकर के कहे कि मैं बड़ा हूं, तो वक्ती तौर पर लोग उसकी बात सुन लेंगे लेकिन उसके पीठ पीछे उसे गालियां देंगे कि कैसा आदमी है जो अपने कसीदे पढ़ता है, जो अपनी तारीफें खुद करता है, जो अपनी बड़ाइयां और अजमतें लोगों के सामने बयान करता है कि मैं बहुत कुछ हूं। तो लोग इस तरह के आदमी को पसंद नहीं करते। लेकिन जो आदमी आजिज होता है, हर एक के सामने आजजी का इजहार करता है, अल्लाह के सामने वो आजिज होता है, और बंदों के सामने आजिज होने का मतलब ये है कि वो उनके साथ अकड़ता नहीं है, लड़ता झगड़ता नहीं है, प्यार मोहब्बत से और अखलाक हमीदा से बात करता है, उम्दा अखलाक से बात करता है। तो ये इंसान की अजमत है। इंसान की बड़ाई उसके अच्छे अखलाक और किरदार में है, इंसान की बड़ाई उसके दावों के अंदर नहीं है। और सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक कौल है, वो ये कहते हैं कि दानाइयों में आला दर्जे की दानाई तकवा है, और कमजोरियों में सबसे बड़ी कमजोरी बद अखलाकी और बद आमाली है। दो चीजें बताई, एक ये कि अकलमंदी, दानशमंदी, समझदारी, दानाई कि जितनी भी चीज़ें हैं, इन सब से बड़ी अकलमंदी
और सबसे बड़ी समझदारी की बात जो है वो तकवा है। जो इंसान गलतियों से, गुनाहों से और बुराइयों से बचता हो, अपने आप को बचाता हो, ये सबसे बड़ी अकलमंदी है। ये अकलमंदी कहाँ की है कि तुम दुनिया जहान की दौलत कमा लो लेकिन गुनाहों के अंदर तुम अपने गर्दन तक लिथड़े हुए हो, तुम्हारे ऊपर गुनाहों के अंबार लदे हुए हैं, तो ये दौलत तो तुम्हें नहीं बचाएगी अल्लाह के यहां पहुंचकर, ये तो काम नहीं आएगी, और ये गुनाहों का बोझ तुम्हें जहन्नम में पहुंचा देगा। तो तुमने दुनिया के अंदर सब कुछ किया, अपने आप को जहन्नम से नहीं बचा सके, तो तुमने कौन सी अकलमंदी का मुजाहरा किया? तुम्हें कौन होशियार और अकलमंद कह सकता है? दाना और अकलमंद आदमी वो है कि जो गुनाहों से बचे, तकवे की राह इख्तियार करे और अपने आप को जहन्नम से बचा ले, ये शख्स अकलमंद है, ये होशियार है। ऐसे लोगों को हमारे यहां कहा जाता है कि ये सादा बेवकूफ आदमी है, हालांकि बेवकूफ को सादा नहीं कहते, बेवकूफ बेवकूफ होता है, सादगी का नाम बेवकूफ ही नहीं है, हर चीज का उलट नाम रख दिया है। और दूसरी बात जो इमाम हुसैन ने कही वो ये है कि कमजोरियों में सबसे बड़ी कमजोरी बद अखलाकी और बद आमाली है। इंसान दूसरों की कमजोरियों पे नजर रखता है, अपनी आंख के अंदर अगर शैतीर भी हो, अपनी आंख के अंदर अगर पूरा पिलर भी आंख के अंदर मौजूद हो तो वो उसे महसूस नहीं होता, लेकिन दूसरे की आंख में थोड़ा सा तिनका भी हो तो वो नजर आता है, उसके ऊपर वो उंगली उठाता है। तो ये चीज शुरू होती है अपने नफ्स से, अपनी जात से, खुद एहतसाबी से। बद अखलाकी जो है ये सबसे बड़ी इंसान की कमजोरी है और सबसे बड़ा जुर्म है। अखलाक का उमदा होना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिमा मकारिमल अखलाक, अल्लाह ने मुझे नबी बनाकर ही इसलिए भेजा है कि मैं लोगों को बेहतरीन अखलाक की तालीम दूं और अखलाक की तकमील करूं। वो अखलाक जो मुझसे पहले तमाम अंबिया लोगों को बताते और सिखाते आ रहे हैं, मैं इसलिए आया हूं कि मैं उन आला अखलाक की तकमील कर दूं, आला किरदार की तकमील कर दूं, मैं लोगों को अखलाक और किरदार के साथ दुनिया में जिंदा रहना सिखाऊं। तो बद अखलाकी और बद आमाली ये शैतान का तरीका है, और अच्छा अखलाक और अच्छा किरदार और अच्छा अमल ये पैगंबर का तरीका है। इस्लाम के अंदर चार महीने जो हैं वो बड़ी हुरमत वाले हैं, जिनको हुरमत वाला महीना कहा गया है, वो चार हैं। उनमें से एक महीना ज़िलहिज्जा का महीना है जो अब शुरू हो चुका है, जिसका आज दूसरा दिन है, और ये इस्लामी कैलेंडर में 12वां महीना है, साल का, इस्लामी साल का आखिरी महीना है। रब्बुल इज्जत ने इस महीने को बड़ी खसूसियात से नवाजा है, जैसा कि पिछले खुतबा जुमा में मैं ये तफसील से बता चुका हूं कि ये महीना नेक बंदों के लिए खुसूसी इनामात का महीना है, नेकियां जमा करने का महीना है, और बिलखसूस इस महीने के शुरू के पहले 10 दिन जो है वो बहुत बड़ी फजीलत और कदर और अहमियत के हामिल हैं। कुरान मजीद में वल फज्र वलयाल अशर ये कहा गया, तो मुफस्सिरीन कहते हैं कि वलयाल अशर इससे मुराद ज़िलहिज्जा के पहले 10 दिन हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने यह फरमाया कि जो आदमी इन 10 दिनों की भलाई से महरूम रहा, और जो इन 10 दिनों की भलाई से महरूम रहा और 9 ज़िलहिज्ज के रोजे का उसने ख्याल नहीं रखा, तो यकीनन
वो बहुत बड़ी भलाई से और खैर से महरूम हो गया। तो इब्तदाई 10 दिनों के अंदर भलाई हासिल करो, रात को अल्लाह की इबादत करो, दिन को रोजा रखो, और 9 ज़िलहज इस महीने की जो 9 तारीख है उस दिन का रोजा रखना बिल्कुल ना भूलो। एक रवायत के अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिस वक्त अशरा ज़िलहज दाखिल हो जाए, यानी ज़िलहज्जा का महीना शुरू हो जाए, और तुम में से कोई शख्स कुर्बानी का इरादा रखता हो तो उसे चाहिए कि वो अपने जिस्म से बाल साफ न करे, नाखून न काटे वगैरह वगैरह, हजामत न बनवाए। यानी ये फर्ज नहीं है, लेकिन नेकी हासिल करने का एक तरीका बताया। इसलिए कि इन 10 दिनों में जो लोग हज के लिए जाते हैं वो एहराम की हालत में होते हैं, वो अपने जिस्म से बाल नहीं काट सकते, साफ नहीं कर सकते, वो नाखून नहीं काट सकते, ये चीज एहराम के खिलाफ है और मना है। तो जो लोग हज पर नहीं जा सके, अल्लाह ताला ने मेहरबानी की उन लोगों पर कि जो सवाब हाजियों को इस अमल के जरिए से वहां मिलना है, हज से महरूम रहने वाले लोगों को अल्लाह ताला ने उनके अपने घरों और मुल्कों के अंदर ये सवाब अनायत फरमाया कि अगर तुम इस तरीके से करोगे तो इसका तुम्हें अजर और सवाब मिलेगा। लेकिन ये फर्ज और लाजिम नहीं किया कि खाम खा तुम ऐसा करो। और फिर कुर्बानी का जब इरादा हो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत फातिमा से, अपनी बेटी से मुखातिब होकर यह फरमाया था कि कुर्बानी के जानवर के पास खड़ी हो जाओ। और सबसे बेहतर तरीका यह है कि कुर्बानी को अपने हाथ से ज़बह किया जाए। मैं कि अगर तुम हाथ से ज़बह नहीं कर सकते तो कुर्बानी के सामने खड़े हो जाओ। हजरत फातिमा से हुजूर ने फरमाया कि कुर्बानी के जानवर के सामने खड़ी हो जा, इसलिए कि कुर्बानी के जानवर की गर्दन से जब खून का पहला कतरा गिरेगा तो उसके बदले में तुम्हारे गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक और इरशादे ग्रामी है, जिस शख्स ने कुर्बानी करने की वुसत पाई, यानी जिसके पास इतना पैसा है कि वो कुर्बानी का जानवर खरीद सकता है, वो कुर्बानी कर सकता है, और उसने कुर्बानी नहीं की, तो ला यक़रबन्ना मुसल्लाना, वो शख्स हमारे ईदगाह के अंदर ना आए, वो आदमी हमारे साथ ईद ना पढ़े। हालांकि नमाज पैगंबर के लिए नहीं पढ़ी जाती, ईद की हो कोई नमाज भी हो, नमाज अल्लाह के लिए पढ़ी जाती है, वो अल्लाह की इबादत है। लेकिन पैगंबर ने कह दिया कि वो शख्स हमारे साथ नहीं शामिल हो सकता कि जिसके पास कुर्बानी करने की गुंजाइश मौजूद है और फिर वो कुर्बानी नहीं करता। या एक और मसला भी जान लीजिए, आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि जिस आदमी पर जकात फर्ज है कुर्बानी भी उसी के ऊपर है, यह बात गलत है। जकात का और कुर्बानी का कोई कंसर्न नहीं है आपस में, कुर्बानी अलग इबादत है, जकात एक अलग इबादत है। जिस तरह जकात और आम सदका एक अलग इबादत है और रमजान के अंदर फितराना अदा करना यह एक अलग इबादत है, यानी फितराना वो नहीं देगा कि जिसके ऊपर जकात फर्ज होती है। अगर फितराना उसी ने देना है जिस पर जकात फर्ज है तो वो तो माशरे में लोग बहुत कम होते हैं, ज्यादा लोग गरीब होते हैं, मालदार लोग कम होते हैं, फिर तो चंद गिने चुने लोग ही जकात भी दिया करें, वही सदका खैरात भी किया करें, वही कुर्बानी भी दिया करें और वही फितराना भी अदा किया करें, बाकी सबकी छुट्टी हो गई। तो जकात के ऊपर इसको कुर्बानी के मसले को कयास नहीं किया जाएगा, बल्कि जिस शख्स के पास अपने रहने सहने और खाने पीने का सामान मौजूद है
और इसको छोड़कर उसके पास इतना माल है कि जिससे वो जानवर खरीद सकता है और कुर्बानी कर सकता है, तो उसे कुर्बानी करनी चाहिए। ये वसत वाला है, शरीयत की नजर में ये शख्स गुंजाइश वाला है, इसके पास गुंजाइश मौजूद है कुर्बानी करने की। और अगर ऐसा शख्स कुर्बानी नहीं करता तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो ईद की नमाज पढ़ने के लिए हमारे पास ना आए, हमारी ईद में शामिल ना हो। कुर्बानी के दिन खून बहाने से ज्यादा बंदे का कोई अमल अल्लाह को महबूब नहीं है। कुर्बानी 10 ज़िलहिज को की जाती है, इस महीने की 10 तारीख को, और हज जो है वो 9 को होता है। और हाजियों को भी अल्लाह ने, जो बाहर से जाते हैं, उनके लिए भी शरीयत ने ये कहा है कि वो भी ईद वाले दिन मिना के अंदर वो भी खून बहाएं जानवरों का, वो भी कुर्बानी करें। तो कुर्बानी तो हर एक के लिए है, वो चाहे हाजी हो या अपने घर के अंदर मौजूद हो, हज ना कर रहा हो। फर्क सिर्फ इतना है कि हाजी जो कुर्बानी देगा उसको हदी कहते हैं, यानी वो हज की कुर्बानी देगा, वो हज की कुर्बानी देगा। और जो शख्स हज नहीं कर रहा है वो सुन्नत इब्राहिमी और सुन्नत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरा करने के लिए अपने अपने मुल्क में और अपने अपने मकाम पर कुर्बानी करेगा ईद के दिन। तो कुर्बानी के अय्याम वही हैं, चाहे आप हज के अंदर हो या ना हो, कुर्बानी का वक्त वही है, ईद वाला दिन और उससे दूसरा दिन और उसके बाद तीसरा दिन असर तक, सूरज ग्रूब होने तक। तो ये 3 दिन जो है ये कुर्बानी के अय्याम हैं। और रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को कुर्बानी के दिनों में जानवर का खून बहाने से ज्यादा कोई अमल ज्यादा पसंद नहीं है। हालांकि उन 3 दिनों में नमाज भी पढ़ी जाती है, उन 3 दिनों में वहां तवाफ भी किया जाता है, उन 3 दिनों में और भी बहुत सारे आमाल इंसान करता है, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया कि उन 3 दिनों के अंदर तमाम आमाल के मुकाबले में अल्लाह को कुर्बानी का खून बहाना जानवर का और कुर्बानी करना अल्लाह को यह सबसे ज्यादा महबूब है। अब जो शुरू में मैंने कहा कि कुछ लोग ये कहते हैं कि कुर्बानी के जानवरों पर पैसा बर्बाद करने के बजाय वैसे गरीबों की जरूरियात इस रुपए पैसे से पूरी की जाए, तो अगर वो काम किया जाए तो ये जितने फजाइल आपको कुर्बानी के मामले में मिल रहे हैं वो आपको कैसे हासिल होंगे, वो अजर आप कैसे समेटेंगे? दुनियादारों की नजर में सिर्फ किसी का पेट पालना है, दुनियादारों की नजर में सिर्फ किसी की जरूरत पूरी करना है, लेकिन अल्लाह की नजर में, शरीयत इस्लामिया की नजर में किसी की जरूरत पूरा करना भी मकसूद है और आखिरत के लिए अजर समेटना भी मकसूद है। और जिन आमाल के अंदर अल्लाह ताला ने खुसूसी फजीलतें रखी हैं उन फजीलतों को हासिल करना भी, ये भी मकसूद है। एक मौके पर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये जो कुर्बानी है ये तुम्हारे बाप इब्राहिम की सुन्नत है। सवाल ये किया गया कि कुर्बानी क्या शय है। हुजूर अलैहिस्सलाम 10 साल मदीने में रहे और हर साल आप कुर्बानी करते रहे, और यहां जो मैंने पहले मसला अर्ज किया है ज़कात और कुर्बानी वाला, वो हुजूर अलैहिस्सलाम के अमल से भी आप समझ लीजिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ये सुनते रहते हैं कि कई कई दिन आपके घर में फाके गुजरते थे, खाने पीने के लिए कुछ नहीं हो, हम तो ऐश करते हैं, ऐश नहीं अय्याशी करते हैं, हम तो अय्याशी की जिंदगी गुजार रहे हैं। कौन मुसलमान ऐसा है कम से कम यहां बरतानिया के अंदर
जो उस तरह की जिंदगी गुजारता हो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारी है या जो हुजूर के सहाबा ने गुजारी है। खाने के लिए नहीं होता था लेकिन कुर्बानी हर साल की है, और पता है सिर्फ एक नहीं हर साल दो दो कुर्बानियां की हैं। फरमाया ये मिन मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, ये एक कुर्बानी मोहम्मद और उसकी आले बैत की तरफ से है और दूसरी मोहम्मद और उसकी उम्मत की तरफ से। तो वो पैगंबर जिसके घर में कई कई दिन फाके गुजरते हैं वो हर साल कुर्बानी करता है। इससे आपको मसला समझ आ जाना चाहिए कि कुर्बानी सिर्फ उन लोगों के लिए नहीं है जिन पर ज़कात फर्ज होती है, कुर्बानी हर उस मुसलमान के लिए है जो कुर्बानी करने की गुंजाइश रखता हो। अपने खाने पीने की जरूरियात को छोड़कर जिसके पास इतना माल हो कि जिससे वो जानवर खरीद सके, नहीं खरीद सकता इतना नहीं है तो बस नहीं है, और अगर है तो उसको कुर्बानी करनी चाहिए। अगर वो नहीं करता तो उसे मुसलमानों की ईदगाह में नमाज के लिए शरीक नहीं होना चाहिए। यही पैगंबर का हुक्म है। तो सहाबा ने पूछा कुर्बानी क्या चीज है, आपने फरमाया तुम्हारे बाप इब्राहिम का तरीका है, उसकी सुन्नत है। तो इस पर सहाबा ने पूछा कि फिर इसके बदले में हमें मिलेगा क्या, तो रसूलुल्लाह सल्लम ने फरमाया कि इसके बदले में हर बाल के इवज में एक नेकी मिलेगी। कुर्बानी के जानवर के जिस्म पर जितने बाल हैं तो आपने फरमाया हर बाल के बदले में एक नेकी मिलेगी। तो लोग भी बाल की खाल उतारते हैं। किसी ने सवाल किया, उसने कहा या रसूलल्लाह अगर मेंढा हो तो फिर भी, मेंढा दुम्बे को कहते हैं या शीप को कहते हैं। जाहिर है कि शीप के दुम्बे के जिस्म पर बाल बहुत ज्यादा होते हैं जिसको कोई गिन ही नहीं सकता। तो पूछने वाले ने कहा कि अगर दुम्बा हो कि उसके बहुत ज्यादा बाल है फिर भी हर बाल के बदले में एक नेकी मिलेगी, पर मैं हां फिर भी हर बाल के बदले एक नेकी मिलेगी, इसलिए कि तू उन बालों को नहीं गिन सकता लेकिन जिस जात ने उन बालों को पैदा किया है वो गिन सकता है। और फिर उसके खजाने इतने बड़े हैं कि हर बाल के बदले में एक नहीं, हर बाल के बदले में करोड़ करोड़ रुपया अगर तुम्हें दे, लाखों भी अगर दे एक एक बाल के बदले में, उसके खजाने तो फिर भी खाली नहीं होते। तो इसमें ताज्जुब की कौन सी बात है। अब ये जो कुर्बानी के जानवर के हर बाल के बदले में तुम्हें ये नेकियां हासिल होती हैं, तो क्या ये कुर्बानी का पैसा वैसे अगर किसी गरीब पर खर्च कर दो तो ये चीज तुम्हें हासिल हो सकती है। और एक और मौके पर हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कुर्बानी का जानवर कयामत के दिन अपने सींगों, बालों और अपने खुरों समेत आएगा। कुर्बानी का जानवर अपने सींग और बाल और पैरों समेत आएगा और बेशक इसका खून जमीन पर गिरने से पहले अल्लाह ताला के यहां कबूलियत हासिल कर लेता है। फरमाया बस अपने दिल की खुशी के साथ कुर्बानी किया करो। तो कुर्बानी न सिर्फ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका और यादगार है बल्कि कुर्बानी पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। दो चीजें दुनिया में इंसान को सबसे ज्यादा अजीज होती हैं, एक अपनी जान और दूसरी अपनी औलाद। लेकिन अरबों और खरबों सलाम हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, ये वो अजमत है जो अल्लाह ने, और ये वो इमामत है जिसके ऊपर आप पहले कई खुतबों में बात सुन चुके हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने इन्नी जाएलुक लिन्नास इमामा, मैं तुझे दुनिया का पेशवा मुक्तदा रहनुमा बनाने वाला हूं। दो चीजें इंसान को सबसे ज्यादा प्यारी होती है, एक अपनी जान और दूसरी अपनी औलाद। लेकिन हम कुर्बान जाएं और लाखों सलाम हो इब्राहिम पर, सलाम अला इब्राहिम,
کہ جب خدا نے جان کی قربانی مانگی تو اپنی جان آگ کے اندر ڈال دی، اور جب اولاد کی قربانی مانگی تو اولاد کے گردن پر چھری رکھ دی، نہ اس نے اپنی جان کی پرواہ کی اور نہ اس نے اپنی اولاد کی پرواہ کی۔ سب سے پیاری چیز جو ہے اس کی قربانی اللہ کے سامنے ابراہیم علیہ السلام نے پیش کی۔ یہ جو بلند رتبہ ملا ہے اور یہ جو قیامت تک ان کی یادگاریں اللہ نے قائم رکھی ہیں، تو آپ کا کیا خیال ہے یہ ویسے راستہ چلتے ان کو مل گئی؟ نہیں، انہوں نے قربانیاں دی ہیں، انہوں نے محنت کی ہے اللہ کی راہ میں، انہوں نے اپنا سب کچھ تک دیا ہے، نہ جان کی پرواہ، نہ بیوی کی پرواہ، نہ بچے کی پرواہ، نہ مال و دولت کی پرواہ، ہر چیز اللہ کے راستے میں لگا دی، ہر چیز خدا کی راہ میں جھونک دی۔ ہم یہاں مطالبہ کرتے ہیں، مہینے کا آخری جمعہ ہے، مسجد کے لیے 5 پاؤنڈ دے دیں، بعض لوگ اس پر بھی بات کرتے ہیں، 5 پاؤنڈ کیوں مانگتے ہیں؟ یعنی ہماری تنگ نظری اور ہماری تنگ دلی کی حالت یہ ہے کہ دنیا کے مال و دولت نے ہمیں اتنا اندھا کر دیا ہے اس کی محبت نے کہ ہمیں آخرت یاد نہیں رہی، ہمیں اپنے اعمال کی راہ یاد نہیں رہی۔ تو دنیا میں اس انسان کی عظمت ہوتی ہے، وہ انسان ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے جو کچھ کر کے جاتا ہے، جو کمائی کر کے جاتا ہے، جو کچھ لگا کر کے جاتا ہے، جو قربانی دے کر جاتا ہے۔ ابراہیم علیہ حج کے اعمال پر آپ غور کریں، حج جو بہت بڑی عبادت ہے اور اسلام کے جو 5 پلر ہیں ان میں سے وہ ایک ہے جس کے اوپر اسلام کی بنیاد عمارت کھڑی ہے، جو بنیاد ہے، وہ 5 چیزیں جو بنیاد ہیں ان میں سے ایک حج ہے۔ حج کے اعمال پر اگر آپ نظر ڈالیں تو اس میں بھی زیادہ تر آپ کو وہ چیزیں نظر آئیں گی جو ابراہیم یا خاندان ابراہیم کی یادگار ہے، ابراہیم اور آل ابراہیم کی یادگار ہے۔ قربانی خود ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے، جو زمزم پیتے ہو بڑے شوق سے اور وہاں سے گیلن بھر بھر کر اٹھا کے لاتے ہو، وہ ہاجرہ اور اسماعیل کی یادگار ہے، ابراہیم کے بیٹے اور اس کی بیوی کی، اور وہ حج کے دوران جو سعی کرتے ہو، صفا اور مروہ کے درمیان جو چلتے ہو، مرد بھی عورتیں بھی، اور اس کے بغیر نہ تمہارا عمرہ مکمل ہے نہ اس کے بغیر تمہارا حج مکمل ہے، وہ ایک عورت کی یادگار ہے، وہ عورت جو ایک پیغمبر کی بیوی اور دوسرے کی ماں تھی، حضرت حاجرہ سلام اللہ علیہ۔ اور منا کے اندر جو قربانی ہوتی ہے، جو جانور قربان کیے جاتے ہیں منا میں، تو وہ ابراہیم علیہ السلام کی وہی تو یادگار ہے جو اسماعیل کے بدلے میں انہوں نے دمبا ذبح کیا، جانور ذبح کیا وہاں، وہ آج تک چل رہا ہے۔ تو حج کے اکثر اعمال جو ہیں ان پر اگر آپ غور فرمائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ عبادت تو خدا کی ہے لیکن یادگار ابراہیم اور آل ابراہیم کی ہے، اس لیے کہ ابراہیم نے وہ قربانی کی مثال پیش کی دنیا کے اندر جو آدم سے لے کر آج تک اور قیامت تک کوئی انسان پیش نہیں کر سکا، جس نے اللہ کی راہ میں اپنا آپ بھی دے دیا، بیوی بھی دے دی، بیٹا بھی دے دیا، اور جو مال تھا وہ بھی دے دیا، کچھ نہیں بچا کے رکھا۔ اور جبرائیل کہتا ہے، شیخ محمود مفتوح، تو قربانی جو ہے حضرات دل تنگی کے ساتھ، تنگ دلی کے ساتھ نہیں بلکہ دل کی خوشی کے ساتھ اللہ کے راستے میں دینی چاہیے، اور وہاں دینی چاہیے جہاں زیادہ ضرورت ہو۔ قولوا قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین۔ شیخ محمود ہمارے استاد ہیں یہاں ہمارے مدرسے میں، اور اکثر آپ میں سے لوگ جانتے ہوں گے امانہ مسجد میں انہوں نے قرآن سنایا ہے، اور انشاءاللہ اب یہاں یہ مدرس بھی ہیں،
तो अभी इंग्लिश में कुछ गुफ्तगू और उसके बाद खुतबा जो है वो इरशाद फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي الصادق الأمين والمبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وبعد Brothers and sisters, today we are going to speak about one of the most important topic in our lives. We are not missing anything as much as we're missing it in our life. This thing, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he was encouraged his friends and his brothers in Islam to hold it and practice it in their lives. This thing is the morals and the manners, the behavior of the Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And while I'm saying that there is not anything we are missing it in our lives as much as akhlaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, we have to go in and have a look in our lives. We have the money and the children and the wives and the foods, everything in our lives. Only the thing that we are missing it, and we still are not happy, it's akhlaq. Especially in this country, every one of us is a messenger after Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Every one of us is the messenger of Islam. Especially in this country, there is a lot of people is non-Muslims. This is our responsibility. And to be honest, we cannot go into every single person and speak to him about Islam and telling him Islam is salah and siyam and zakah and hajj and this and this and this. No, you cannot do this. We cannot do this. But the thing that we can do is your law, your system in the life. While the people see the person, he can imagine he is the good person or bad person. And these non-Muslims, while they are seeing us in the streets with jilbab and akhlaq and amana and sidq, honest and the truthful in the speech, not cheating in the selling and buying, not swearing, while the people see us like this, you can give them the good vision about Islam. And the opposite side, if these non-Muslims who stay with us in the same society, seeing us and seeing our children and women and girls doesn't follow Islam,
without behaviors, in walking, in looking, in the speech, in the address, in everything. While these people saying us like this, why they should to convert to Islam? So to be honest today, this is very important thing. And if you listen to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, while saying, مَا مِنْ شَيْءٍ أَثْقَلُ فِي مِيزَانِ الْعَبْدِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مِنْ حُسْنِ الْخُلُقِ. There is no anything is most heavy in your weight in the judgment day more than akhlaq. More than akhlaq. And if you listen to Allah subhanahu wa ta'ala while talking about the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akhlaq in his Quran, he said, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. You are in the most great behaviors. And also the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam said, إِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ. Allah subhanahu wa ta'ala sended me to complete akhlaq. Why Prophet Muhammad didn't say, Allah sent me to tell the people or to teach the people how to pray, how to do siyam, how to fasting, how to do hajj, how to do this and this. But the Prophet Muhammad said, إِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ. Allah sent me to complete an akhlaq. And if you have a look in all our ibadat, all our worshipping, like salah and siyam and zakah and hajj. Listen what Allah subhanahu wa ta'ala said about salah. Allah subhanahu wa ta'ala said, Inna as-salata tanha 'ani al-fahsha'i wal-munkar. Inna as-salata tanha 'ani al-fahsha'i wal-munkar. Salah is abstain the self and the soul to do the bad things. So, if salah doesn't affect you, doesn't affect in yourself, that means your salah is nothing. And if you listen to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam when he was talking about siyam, he said, "مَنْ لَمْ يَدَعْ قَوْلَ الزُّورِ وَالْعَمَلَ بِهِ فَلَا صِيَامَ لَهُ." Whose doesn't leave the bad witness, his siyam is nothing. And if you listen to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Hajj, while he was talking about Hajj, he said, "من حج فلم يرفض ولم يفسق رجعك يوم." Who's going to do Hajj and he doesn't have bad morals or bad behaviors, he will back to his house without any sin. So the message from all this speech is the benefits from all ibadat, salah and siyam and zakah and Hajj and all other things is akhlaq. And if all this ibadah doesn't affect you in your morals and behaviors, not only with yourself, with your parents, with your children, with your wife, with the people, with Muslims and non-Muslims, if this ibadah doesn't affect you, doesn't affect in you, in the morals and behaviors, that's mean no benefits from this. So my message for myself and for all brothers and sisters today is we have to back again to the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlaq.
اخلاق النبي صلى الله عليه وسلم is the most important thing in our lives nowadays, especially in this country. Every single person of us is a messenger of Islam. So be careful and take in your mind that if you have anything bad, especially in front of the people, that's giving bad vision not about yourself. It's giving the bad vision about all Islam. Because these people, they don't know Ahmad or Muhammad or Ali or Uthman or Umar. They don't know all these people, but they know that you are Muslim. So the bad vision that they will got, they will got it about Islam. So be careful and look after of yourself and look after of your children and teach every single person under your control أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. The Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم, he was in Mecca between Quraysh and there is Abu Jahl, Abu Lahab, and these non-Muslims, they was calling Prophet Muhammad صلى الله عليه وسلم الصادق الأمين. الصادق means doesn't lie. الأمين is the honest. And they wasn't believing him. And they know that he is on the right way. But they don't want to believe him because they afraid from the speech of the people. They want to believe in the Prophet Muhammad because of the people. They will say Abu Lahab and Abu Jahl change his religion from the idols and believe with Muhammad. But they still call Muhammad sallallahu alayhi wa sallam as-sadiq al-ameen. And this is the most things that we miss from all akhlaq is as-sidq and al-amana. As-sidq and al-amana. And if you listen to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam while he was talking about al-amana, he said, إِذَا ضَاعَتِ الْأَمَانَةِ فَانْتَظِرِ السَّاعَةِ. If amana lost, so at that time you have to wait for the judgment day. And how many of amana that we lost today, nowadays? How many of Muslims, they lie in everything in their lives? So, to don't be long, just my message is, we have to back to akhlaq Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam and we have to learn it. We have to read about the Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. This is our history. This is our religion. This is our catalog. This is our way and the happiness in Allah's way. May Allah Subhanahu Wa Ta'ala forgive us and ask Allah Subhanahu Wa Ta'ala an ya'fu anna wa an yarzuqana husna khatima. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.